કેન્દ્રીય શિક્ષણ મંત્રી ધર્મેન્દ્ર પ્રધાન કેન્દ્ર શાસિત પ્રદેશ દાદરા નગર હવેલી અને દમણની મુલાકાતે છે શ્રી પ્રધાને એન્જિનિયરિંગ કોલેજ અને નેશનલ ઇન્સ્ટિટ્યૂટ ઓફ ફેશન ટેકનોલોજી કોલેજની મુલાકાત લીધી હતી અને વિદ્યાર્થીઓ સાથે સંવાદ સાધ્યો હતો દામણ બાદ દાદરા નગર હવેલી ખાતે યોજાનાર એક કાર્યક્રમમાં તેઓ વિદ્યાર્થીઓને લેપટોપ અને સાયકલનું વિતરણ કર્યું હતું ધન્યવાદ आजना बहुहेतु कार्यक्रम में अपने सौनी वे उपस्थित भारत सरकार शिक्षा मंत्री माननीय धर्मेंद्र प्रधान जी दमण दीव लोकप्रिय सांसद भाई श्री लालू भाई मंचस्थ सौ महानुभाव મોટી સંખ્યામાં પધારેલા મારા વાલા વિદ્યાર્થી ભાઈઓ બહેનો મને એમ લાગે દાદરાનગર હવેલી દમણ હવેલી ના ઇતિહાસમાં આટલી મોટી સંખ્યામાં એક જ કાર્યક્રમમાં વિદ્યાર્થીઓ આવ્યા હોય કદાચ આ ઇતિહાસ પહેલી ઘટના હશે મિત્રો આ સંભવ એટલા માટે બન્યું છે આ પ્રદેશ ઉપર દેશના આદરણીય પ્રધાનમંત્રી એમની વિશેષ કૃપા રહી છે એમના આશીર્વાદ રહ્યા છે અને એટલે આદરણીય પ્રધાનમંત્રી શ્રીની આ ટચુકડા પ્રદેશમાં આપણો પ્રદેશ છે આપણો છ વખતે આ પ્રદેશ મુલાકાત કરનાર કોઈ પ્રધાનમંત્રી હોય તો એનું નામ છે નરેન્દ્ર મોદી મિત્રો બે હાજર સોળ ની સ્થિતિ મને ખબર છે આ પ્રદેશની બે જનરેશન શિક્ષણથી

એ સીટનું એલોટમેન્ટ થાય ક્યાં જવું પડતું હતું આજે આ સંઘ પ્રદેશમાં તમારે જે કંઈ ભણવું હોય એ બધે જ ભણવાની વ્યવસ્થા આ તેણે પ્રધાનમંત્રી શ્રીએ આ પ્રદેશ કૃપા દૃષ્ટિ કરી અને તમને સુંદર મજાની વ્યવસ્થા કરી આપણે મિત્રો આપણે સૌ આદરણીય પ્રધાનમંત્રી શ્રીના આભારી છીએ રૂઢિ છીએ आज संघ प्रदेश सदैव आदरणीय आदरणीय प्रधानमंत्री श्री ऋणी रह आदरणीय प्रधानमंत्री श्री कदा तुम जाने आश्चर्य सूरत के मंच पे उपस्थित सभी अधिकारी मित्रगण और इस सुंदर शहर सिलभाषा में उपस्थित इस संघ शासित राज्य के प्रतिनिधि के रूप में सारे विद्यार्थी भाई और बहनों समाज के समृद्ध नागरिकगण शिक्षा परिवार की सभी सदस्यगण पत्रकार साथीगण मैं आप सबका बहुत आभारी हूँ इतने संख्या में आप उपस्थित रह के मोदी जी की दिखी हुई विकसित भारत को आगे ले जाने के लिए आज हम संकल्पबद्ध है मोदी की गारंटी के साथ संकल्पबद्ध है मैं आप सभी को शुभेच्छा देता हूं बधाई देता हूं आपको भरोसा है ना मोदी की गारंटी आपके साथ है भरोसा है, है पक्का भरोसा है, है क्या सिर्फ लैपटॉप लैपटॉप मिलने की गारंटी या चांद तक पहुंचने की गारंटी आगे बढ़ने की गारंटी छात्राओं को सबसे आगे बढ़ने की गारंटी मित्रों आज हमारी देश दुनिया की सबसे ताकतवर देशों में एक हो गया है 2014 में आप में से अनेकों की उस समय में चार पांच साल हुई होगी तीन साल हुई होगी उस समय में भारत दुनिया की 11 नंबर की अर्थनीति था 2014 में हम 11 नंबर पे थे आज हमारी नंबर पांच हो गया है 11 से हमारी प्रमोशन होके पांच हो गया है थोड़े बरसों में यानी एक दो वर्षो में हमें और आगे बढ़ना है दुनिया की सारे जानकार लोग कहते हैं हम आने वाले तीन साल के अंदर दुनिया की तीसरी नंबर की अर्थनीति हो जाएंगे इसकी सीधा सीधा फायदे फायदा सिलवासा को मिलेगा दामन को मिलेगा डी को मिलेगा इस यूनियन टेरिटोरी को मिलेगा आप सभी की संपन्नता की गारंटी विकसित भारत में नरेंद्र मोदी जी हमारी लोकप्रिय प्रधानमंत्री उसको सुनिश्चित किए हैं मैं इस बात को कहने के लिए आपके पास आया हूं और उनकी बातों को उनकी दृष्टि को यहाँ जो हमारे प्रशासक जी की नेतृत्व में लालू भाई से लेके हमारी एस जी तक जितने सारे हमारे प्रतिनिधि हैं, जितने सारे हमारे अधिकारी मित्र हैं जितने हमारे समाज जीवन के जिम्मेवार लोग हैं सभी लोग आपकी पच्चीस साल आने की जिस बच्ची को आज हमने दस क्लास पढ़ते हुए जिसकी आयु अभी पंद्रह साल है जिसकी आयु बारह साल है आने वाले पच्चीस साल तक जब हमारी देश आजादी का एक सौ साल पूरा कर रहा होगा तब पच्चीस और पंद्रह उसको चालीस हो उसको सेंत्री सो, सेंत्री सो रहा होगा उसको सैतीस हो रहा होगा उसको अड़तीस हो रहा होगा यानी उस समय में वो देश की नेतृत्व तो कर रहा होगा वो अर्थनीति की नेतृत्व तो कर रहा होगा आज मैं जानता हूं आप सभी की पिताजी या छोटी मोटी कोई उद्योग धंधा करते हैं या यहाँ जो पांच हजार उद्योग धंधा है उसी में काम करते हैं मोदी जी ने गारंटी लेके आए हैं प्रफुल्ल भाई आपको गारंटी देने आए हैं मैं आज सुबह से इस संघ राज्य प्रदेश में घूम रहा हूं मैं जिम्मेवारी के साथ यहां की नगर सृष्टियों को समाज की सज्जन लोगों को और बच्चों को कहना चाहता हूं मैं एक मंत्री के नाते पिछले दस साल में देश की सभी प्रांतों में गया। मैं दुनिया के अनेक आगे जाने वाले देश को भी नजदीक से देखने को मेरे को अवसर मिला लेकिन मित्रों मैं जिम्मेवारी के साथ कह सकता हूं जितनी कल्पना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इस दामन दीव नगर हवेली कि बारे में चिंता किया है आपकी मुख्य प्रशासक आपकी बारे में जितना चिंता किया है आप सौभाग्यशाली हो आप नरेंद्र मोदी जी की नेतृत्व के अंदर हो आप प्रफुल्ल पटेल जी की प्रशासन की छत्र छाया में हो